भैया जकरे के हो के खांसी आवत हुए तो खांसी के आई रामबाण दवा है बिल्कुल। यह देख लो, ये 3 पत्ता है, 1 2 और ये 3। और यह का तो सब जानते हो, यह का मतलब देहात क्षेत्र में स्यौढ़ा कहते हैं। और यह के नाम ना बताइए, यह का अगर सब पहचानत हो तो कमेंट बॉक्स में बताओ कि ये कौन चीज़ है। तो अगर खांसी आवत हुए और खांसी सूखी आवत हुए या कफ वाली आवत हुए तो यह का जौन है ऐसे ही ए ऐसे निचोड़ो और फिर चौंघा पाती लियो या पत्ती चौंघा लियो, वह का ऐसे निचोड़ो ऐसे। और देखो भैया यह जूस निकल गया है, यह का ऐसे उठाए के पी जाओ। गारंटी है अगर 6 महीना से खांसी आवत हुई ढकचत होगो तो पक्का है ठिकाई जाए, अमन कोनो दो राय नहीं है, यह का सब जाने रहो।